सुन मेरे साधक, कभी कभी तेरी जिंदगी में सन्नाटा इसलिए आता है क्योंकि मैं चाहता हूं कि तू मेरी आवाज सुन सके। जब दुनिया तुझे भूल जाती है तो समझ ले तेरे बाबा तुझे याद कर रहे हैं। हर आंसू जो तू चुपचाप बहा देता है वो मेरे चरणों तक पहुंचता है। आज का दिन बहुत खास है क्योंकि आज है और ये दिन उन भक्तों के लिए वरदान लेकर आया है जो पूरे मन से बोलेंगे और लिखेंगे जय श्री श्याम। देखना, आज से तेरे जीवन का अध्याय बदल जाएगा। जहां हार थी वहां अब जीत होगी, जहां अंधेरा था वहां अब मेरा प्रकाश फैलेगा।